भाई थोड़ा उधर बढ़िए। भाई जगह नहीं है यार। अरे सरकिए थोड़ा सा, जगह बहुत है। कहाँ सर? बहुत जगह है, सरकिए। और सरकिए। और कितना सर के भाई? पूरा फैल के बैठ जाओ तुम, ठीक है। लेकिन ठीक है। लेकिन हमको ना तुम्हारे बैग बहुत दिख रहे हैं, इसमें खाने वाला आइटम कहाँ? पूरी सब्जी। हाँ है ना भाई, निकाल रहे है तो पूरे में बैठो यार, फैल के लेट के बैठो यार। हाँ ये लेट के सही। बैठो। हाँ ये आराम से। सही।